नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी जीवन में अमीर बनना चाहते हो तो कभी भी किसी भी मौके को मत गवाना। एक बार महिला पत्रकार ने एक अरबपति से पूछा कि आप 1000 करोड़ के मालिक कैसे बने और आपकी सफलता का राज क्या है। अरबपति ने कहा, इस चेक में जितनी रकम चाहिए लिख लो। पत्रकार को आश्चर्य हुआ और उसने कहा, मैं आपसे पैसे नहीं मांग रही हूँ, मेरे सवाल का जवाब दो। इस पर अरबपति ने कहा, मेरी सफलता का राज यही है कि मैं कोई भी मौका नहीं गवाता, जैसे अभी आपने गवाया। अगर आपने इस चेक को भरा होता तो आप भी अभी सबसे अमीर पत्रकार बन जाती। तो दोस्तों, आपको क्या सीख मिली कि कभी भी किसी भी मौके को नहीं गवाना चाहिए। इसी बात पे वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।